प्रताप जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। प्रताप जी, कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं कि प्रताप जी कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं, कुछ लोग पाने को प्यार कहते हैं, पर हकीकत तो ये है हम तो बस निभाने को प्यार कहते हैं। आई लव यू प्रताप जी।